हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम एक 1080p गेमिंग पीसी बनाने वाले हैं जो कि काफ़ी चीप होगा, अराउंड 20,000 के करीब, जो कि अराउंड 6 जनरेशन का है मेरे ख्याल से। हाँ, तो हम उसमें 16 GB रैम डालेंगे और 512 का SSD है हमारे पास, और GTX 980 का ग्राफिक्स कार्ड है मेरे पास पड़ा हुआ, तो वो भी डालेंगे। देखेंगे कि FPS कितना देता है PC ये। और चलो बिल्ड करते हैं। मैं आपको कंपोनेंट दिखा देता हूँ कि कौन सा कंपोनेंट हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो तो ये है, देखो, मदरबोर्ड वगैरह है, और ये रैम है 16 GB का, वेंजियंस का है, 3200 मेगाहर्ट्ज़। i5 का 6 जनरेशन है, 6500। जी फोर्स का GTX 980 है ग्राफिक्स कार्ड। तो हम इस ये दिखा दूँ मैं, ये सर्कल का एक कैबिनेट है, अमेज़र X1 करके मॉडल है। तो हम इसमें एक हमारा PC बनाएंगे जो काफ़ी अच्छा FPS देगा हमें। ठीक है, तो चलिए अभी बिल्ड करना चालू कर देते हैं। तो ये कैबिनेट है, तो ये दिखा देता हूँ मैं आपको। सर्कल का एक अच्छा लुकिंग गुड कैबिनेट है। बिल्ड क्वालिटी भी ठीक ठाक ही है। 4 RGB फ़ैन मिलते हैं हमने जो कंट्रोल कर सकते हैं अपन को। ठीक है, सॉरी मेरा थोड़ा तबीयत ख़राब है। ये एक्रेलिक पैनल है, और इसमें बेसिक से सारे पोर्ट्स वगैरह मिल जाते हैं। तो इसमें हम ये मदरबोर्ड और ये कॉम्बो लगा के चेक करेंगे, बिल्ड करेंगे और गेमिंग टेस्ट भी करेंगे। चलिए चालू कर दें। तो ये बेसिक सा सारा वायर वर्क किया कर लिया है मैंने। तो अभी सिर्फ ये बोर्ड फिट करना बाकी है। तो वायर तो आपको मालूम ही रहेगा कि कैसे कनेक्शन वगैरह करता है। चलो अभी ये मदरबोर्ड हम उसमें इंस्टॉल कर लेते हैं। पूरी वायरिंग का कनेक्शन वगैरह हो गया है। अब हम ग्राफिक्स कार्ड लगाएंगे, इंस्टॉल करेंगे इसमें।
तो ये पीसी बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसमें विंडोज़ इंस्टॉल करके देखेंगे कि कैसा कैसा इस पे गेम चलते हैं। और इसमें मैं बता दूँ आपको, आप एडिटिंग वगैरह भी कर सकते हो और गेम वगैरह भी खेल सकते हो। डिज़ाइनिंग वगैरह के लिए भी ये परफेक्ट बिल्ड है, तो आप इसे सेम बना सकते हो। तो ये हमारा बिल्ड रेडी है, तो हम इसे फर्स्ट बूट करेंगे कि ये ऑन होता है या नहीं। ठीक है, मुझे भी पता नहीं, मैंने बूट किया नहीं है। विंडोज़ पहले से इस SSD में इंस्टॉल किया हुआ था मैंने, तो ड्राइवर वगैरह भी कुछ इसमें इंस्टॉल नहीं है, वो भी करना पड़ेगा हमें। चलो देखते हैं। तो आ गया अपना स्क्रीन। और ये अपना हो गया PC चालू। तो अभी इसमें ड्राइवर वगैरह इंस्टॉल करके मैं आता हूँ। तो ये हमारा PC बिल्ड रेडी हो गया है। ठीक है, तो इसके 2 पार्ट बनेंगे इस वीडियो के। तो ये बिल्ड का था और अभी गेमिंग वगैरह के टेस्ट भी हम कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमने विंडोज़ वगैरह लगा लिया, इंस्टॉल करके रख दिया है अच्छे से। तो मैं आपको ये ग्राफिक्स कार्ड वगैरह का भी प्रॉपर्टीज़ वगैरह दिखा देता हूँ। 980A, ठीक है, ये देख लीजिए, 4GB। तो चलिए, थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, तो मैं ऐसे ही अलग अलग वीडियो बनाता रहूँगा और आपको भी इससे थोड़ा बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए, बाय।